नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल जयपुर द पिंक सिटी पर। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं। नेचर की दी हुई दो चीजें ऐसी हैं जो हमारे लिए अमृत की तरह हैं। वो दो चीजें हैं हल्दी और दूध। आज मैं आपको हल्दी वाले दूध को पीने के बहुत सारे फायदे बता रहा हूं। इसके पहले हल्दी का दूध कैसे बनाना है ये बता देता हूं। एक गिलास हल्के गर्म दूध में 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर मिला लीजिए। स्वाद के लिए चाहें तो 1 चम्मच शहद मिला सकते हैं। बस तैयार है हल्दी वाला दूध। इसे आपको रोजाना 10 दिनों तक लगातार पीना है। उसके बाद इसे पीना बंद कर देना है। अब मैं आपको हल्दी वाले इस दूध को पीने के फायदे बता रहा हूँ। साथ ही ये भी बताऊंगा कि आपको इसे कब पीना है। जिन लोगों को नींद नहीं आती है उनको हल्दी वाला ये दूध रोजाना रात को सोते टाइम पीना चाहिए। इससे नींद नहीं आने की प्रॉब्लम कुछ ही दिनों में ठीक हो जाती है। आजकल बच्चों से लेकर बड़ों तक मोटापे की समस्या बहुत ज्यादा बढ़ गई है। मोटापा कम करने के लिए यह हल्दी वाला दूध पीने से चर्बी कम होने लगती है, क्योंकि ये डाइजेशन को बिल्कुल ठीक कर देता है। लेकिन ध्यान रखें कि मोटापा कम करने के लिए हल्दी का दूध बनाते टाइम उसमें चीनी या शहद बिल्कुल नहीं मिलाना है। आप इसे अपनी सुविधा के अनुसार रोजाना सुबह या रात के टाइम पी सकते हैं। टीनेजर्स और युवाओं में पिंपल्स और फोड़े फुंसियां होने की प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है, लेकिन हल्दी वाला दूध पीना इसका सबसे आसान सा सॉल्यूशन है। हल्दी वाला दूध शरीर में जमा गंदगी को बाहर निकाल फेंकता है। इससे स्किन हेल्दी हो जाती है। पिंपल्स और फोड़े फुंसी जड़ से खत्म हो जाते हैं। इसके लिए आपको इस दूध को रोजाना सुबह के टाइम खाली पेट पीना है। सांस की तकलीफ जैसे सांस से बदबू आना, सांस लेने में तकलीफ होना, खांसी, ब्रोंकाइटिस वगैरह में हल्दी वाला दूध बेहद कारगर होता है। सांस की नली में होने वाली सूजन भी इसे पीने से ठीक हो जाती है। सांस के लगभग सभी तरह की बीमारियों को यह हल्दी वाला दूध ठीक कर देता है। इसके लिए इसे सुबह सुबह खाली पेट पीना चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह आप हल्दी वाले दूध के सारे फायदे बड़ी आसानी से उठा सकते हैं और अपनी कई बड़ी बड़ी बीमारियों से चुटकियों में ही छुटकारा पा सकते हैं। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को अपने फेसबुक पर भी शेयर करेंगे, ताकि आपकी हेल्प से आपके दोस्तों की भी कई हेल्थ प्रॉब्लम्स आसानी से सॉल्व हो सकें। दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी बीमारियों के सरल घरेलू इलाज देखने के लिए लिंक्स दिए गए हैं। उन्हें क्लिक कीजिए और उनसे लाभ उठाइए। इसके अलावा आप भी किसी बीमारी का घरेलू इलाज जानने के लिए हमें इस वीडियो के कमेंट्स में लिख सकते हैं। हम उसे आप तक जरूर लाएंगे। ऐसे ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारे चैनल जयपुर द पिंक सिटी को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।